हेलो नमस्ते बच्चों, नमस्ते फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल चाइल्ड लर्निंग गार्डन। आज हम पढ़ेंगे क्लास 4 की इंग्लिश की बुक का यूनिट फर्स्ट का सेकंड पार्ट नेहाज अलार्म क्लॉक। इससे पहले इसका फर्स्ट पार्ट वेकअप हमने कर लिया है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उसका लिंक दे दूँगी, आप चाहे तो वहाँ से देख सकते हैं। और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेहाज अलार्म क्लॉक। ओके, नरेटर रिंग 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 ऑफ गोज द अलार्म क्लॉक एट 6 in the morning। जो होता है नरेटर मतलब होता है जो स्टोरी कहता है, जो इस कहानी कहता है वो नरेटर कहलाता है। तो नरेटर कहता है रिंग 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 ऑफ गोज द अलार्म क्लॉक एट 6 in the morning। सुबह के 6 बजे अलार्म क्लॉक जो होता है अलार्म घड़ी वो बजना शुरू होता है रिंग रिंग करके। ओके, नेहा मेक अ फेस एंड कवरिंग हर ear with a pillow snuggle under the warm blankets, but she has to get up, she mutters to herself। ठीक है, नेहा जैसे कि अलार्म क्लॉक बजना स्टार्ट होता है तो वो मुंह बना लेती है क्योंकि उसे उठना नहीं है, अभी उसे और सोना है, इसलिए वो अपना फेस अपना चेहरा बना लेती है और अपने फेस को अपने ईयर को क्या करती है पिल्लो से कवर कर लेती है, ढक लेती है ताकि अलार्म क्लॉक की आवाज़ उसके कानों में ना जाए। और क्या करती है फिर वो अपनी जो ब्लैंकेट्स है वार्म कम्बल है गर्म कम्बल से अपने आप को पूरी तरह से छुपा लेती है उसके अंदर। उसे पता है बट सी नो दैट हैज़ टू गेट अप, उसे पता है कि हमें स्कूल जाना है, हमें उठना है, हमें स्कूल जाना है, लेकिन वो अपने आप थोड़ी सी मस्ती करती है, अपने आप के साथ वो मस्ती करती है। ठीक है, आगे देखते हैं। नेहा कहती है नेहा दिस अलार्म क्लॉक ऑलवेज रिंग एट 6 एंड पुल मी आउट ऑफ बेड। क्या होता है ये अलार्म नेहा कहती है ये अलार्म क्लॉक जो होता है हमेशा रिंग रिंग करती है 6 बजे और मुझे उठने के लिए बिस्तर छोड़ने के लिए मजबूर कर देती है। ओके, इतना बजता है कि मैं बिस्तर छोड़ने के लिए मजबूर हो जाती हूँ, उठने के लिए मजबूर हो जाती हूँ। ठीक है, वो मुझे मजबूर कर देता है। ठीक है, उसके बाद इट्स सो अनफेयर, ओ ये बहुत ही अनफेयर है। ओके, हाउ आई वुड लव टू स्लीप अ लिटिल लॉन्गर इन द मॉर्निंग, मैं कैसे सो सकती हूँ इस तरह से ज़्यादा देर तक सुबह के टाइम में। आई विश दिस क्लॉक वुड फॉरगेट इट्स जॉब समटाइम, मैं विश करती हूँ, मैं जो होता है दुआ करती हूँ कि ये जो अलार्म क्लॉक है वो कुछ देर के लिए अपने जॉब को भूल जाए, जो इसका काम है अलार्म बजाना, तो अलार्म बजना ये भूल जाए कुछ देर के लिए, कुछ समय के लिए। ओके, फिर नरेटर कहता है नरेटर समथिंग फॉल, नेहा स्माइल, कुछ गिरता है तो नेहा क्या करती है हंसती है। नेहा ओ माय क्लॉक हैज़ फॉलन, हाउ हैप्पी आई एम, टुमारो आई कैन गेट अप लेट। ओ मेरी जो अलार्म क्लॉक है वो नीचे गिर गई, नेहा मुस्कुराती है, ये तो बहुत ही खुशी की बात है, मैं कल लेट से उठ सकूँगी। ठीक है, उठ सकती हूँ लेट से, मुझे टुमारो कल मैं लेट से उठ सकती हूँ, मतलब मैं देर से सोऊंगी कल। इसके कहने का मतलब है कि मैं देर तक कल सोऊंगी और मैं लेट करके उठ सकती हूँ कल। ठीक है, फिर नरेटर कहता है नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज़ नो अलार्म, सो नेहा स्लीप एंड स्लीप द स्मॉल क्रीपी बर्ड्स। ओके, विच कम थ्रू द विंडो स्टिल एवरी मॉर्निंग फाइंड नेहा स्टिल स्लीपिंग। क्या होता है उस दिन उसकी जो विश होती है वो पूरी हो जाती है और दूसरे दिन अलार्म नहीं बजता है और नेहा स्लीप है, सोती रहती है। उसके बाद क्या होता है द स्मॉल क्रीपी बर्ड, छोटी छोटी चिड़िया बर्ड्स अंदर आती है विंडो से, ये देख सकते हैं पिक्चर में, ये विंडो से जो चिड़िया हैं ये विंडो से अंदर आ रही है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये छोटी चिड़िया विंडो से अंदर आ रही है और ये देखती है कि अभी तक ये नेहा सो रही है, तो वो कहती है बर्ड्स वेक अप डियर, पैक अप फास्ट डियर प्लीज, प्यारी नेहा उठ जाओ, जल्दी से उठ जाओ। नेहा कहती ओ नो इफ इट इज़ नॉट द अलार्म क्लॉक इट्स दिस बर्ड्स, व्हाई डोंट दे लीव मी अलोन। ओह ये तो अलार्म क्लॉक नहीं है, ये तो चिड़िया है,
ये मुझे क्यों नहीं अकेला छोड़ देती। वो ना उठना नहीं चाहती है, नेहा सुबह सुबह उठना नहीं चाहती, इसलिए वो कहती है ये तो अलार्म क्लॉक नहीं है, ये चिड़िया है, ये मुझे क्यों नहीं सोने देती है। ठीक है, फिर नरेटर कहता है इवन दिस विश ऑफ नेहा कम ट्रू, जो इसकी विश है, जो चाहती है कि कोई मुझे डिस्टर्ब ना करे, ये चिड़िया मुझे अकेला छोड़ दे, तो इसकी ये विश पूरी हो जाती है। द नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज़ नो ओनली नो अलार्म क्लॉक देयर आर नो बर्ड्स आइदर, कहीं चिड़िया नहीं है और ना ही अलार्म क्लॉक है, बट देयर इज़ समवन वो does not want to her to miss the school bus, बट कोई ऐसा है जो नहीं चाहता है कि नेहा का स्कूल बस मिस हो, छूटे। तो फिर क्या होता है, कैन यू गेस हु इट इज़, आप अंदाज़ा लगाइए, आप गेस कीजिए कि वो कौन हो सकता है जो नहीं चाहता कि नेहा का स्कूल बस मिस हो। द बिग ब्राइट सन ही फिल्स नेहा's रूम विथ अ वार्म स्माइल, जो कहता है जो वो कौन है, बिग ब्राइट बड़ा सा चमकीला सूरज है, जो कि अपनी रोशनी से नेहा के कमरे को पूरी तरह से फिल कर देता है, भर देता है। फिर क्या होता है, नेहा ओ माई आइज नाउ इट्स द सन वैकिंग मी अप, वाई कैन नॉट ही लेट मी बी, कहता है नेहा कहती है कि ओ नो मेरी आँखें, हाउ इट इज़ द सन, आओ मुझे मेरी आँखें, जब उसकी आँखों पर नेहा की आँखों पर सूरज की रोशनी पड़ती है, वो कहती है ओ नो मेरी आँखें, इट इज़ द सन वैकिंग मी, सूरज ने मुझे उठाया, वाई कैन नॉट ही लेट मी बी, क्यों नहीं मुझे सोने देते, क्यों मैं सो क्यों नहीं सकती हूँ। फिर नायर कहता है इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम ट्रू, जो विश है, जो नेहा कहती है कि ये सूरज मुझे सोने क्यों नहीं देते, तो उसकी ये विश पूरी हो जाती है। और नेक्स्ट डे क्या होता है, नेक्स्ट मॉर्निंग द सन इज़ बिहाइंड द क्लाउड, क्या होता है, बिहाइंड के पीछे छिप जाता है, क्लाउड जो होता है, क्लाउड अपने आप को इसके ऊपर ढक देता है सन के ऊपर, तो सन नेक्स्ट मॉर्निंग नहीं निकलता है। सो नेहा स्नोरीज स्टील द हेयर्स हर मदर्स वॉइस, उसके बाद उस दिन नेहा नेक्स्ट मॉर्निंग जो होता है, सूरज नहीं निकलता है, तो उसकी मम्मा की आवाज़ बहुत तेज़ से उसकी कानों में पड़ती है, मदर वेक अप स्लीपी हेड, स्लीपी हेड मने हमने बताया था पिछली वीडियो में भी कि स्लीपिंग हेड मतलब जो इंसान बहुत देर तक सोता है, निंद्रालु आदमी जो होता है, जो बहुत देर तक सोता है, उसे स्लीपी हेड कहते हैं। तो मदर कहती है ओ वेकअप, उठ जाओ, कितनी देर तक सोगी, सोती ही रहोगी, यू विल मिस द बस, क्या तुम अपना बस जो स्कूल बस वो मिस करोगी। नेहा ओ नो वाई डज मदर हैव टू वेकअप मी, क्यों मुझे उठाना चाहती है मम्मी, क्यों नहीं मुझे सोने देती, नेहा कहती है। फिर नरेटर कहता है देयर इज़ नो एस्केप नाउ, नेहा गेट अप एंड गेट रेडी, क्या कहता है, अब कोई बहाना नहीं चलेगा, क्योंकि मम्मा ने उठाया है तो अब कोई बहाना नहीं चलेगा, अब तो उठना ही पड़ेगा। फिर नेहा उठती है, नेहा गेट अप एंड गेट रेडी, तो उठती है और वो रेडी हो जाती है स्कूल के लिए। ओके, कैन यू इमेजिन व्हाट हैपेंस द नेक्स्ट डे, उसकी मम्मा कहती है क्या तुम, जो नरेटर कहता है वो कहता है नरेटर कि क्या तुम इमेजिन कर सकते हो कि आगे दिन क्या होगा। नेहा वेक अप विथ अ स्टार्स, नेहा अपने आप उठना शुरू कर देती है, हर वास्ट से इट 6 o'clock सी कॉल्ड आउट, हर मदर उसकी जो घड़ी है, उसके अंदर में जो घड़ी है, मतलब कि नेहा की घड़ी अपने आप नेहा उठ जाती है 6 o'clock सुबह के 6 बजे। ओके, सी कॉल्ड आउट हर मदर, और उठती है और अपनी मम्मा को बुलाती है, नेहा माँ हु वक अप टुडे, आज मुझे किसने जगाया, किसने उठाया। तो फिर डायरेक्टर कहता है मदर स्माइल, मम्मी हंसती है, मदर हु इज यू ऑफ कोर्स, तुमने अपने आप को उठाया। ओके, तो नेहा कहती है बट आई वॉज स्लीपिंग, लेकिन मैं तो सो रही थी, तो मैंने अपने आप को कैसे उठा दिया।
फिर हाउ कुड, मैं तो सो रही थी तो मैंने अपने आप को कैसे जगाया, कैसे उठाया। मदर्स नाउ टेल मी, मुझे बताओ, अब तुम मुझे बताओ। मम्मी कहती है नेहा को, नाउ टेल मी, अब मुझे बताओ, वाई डू यू ईट योर लंच एवरी डे एट 1 in the आफ्टरनून, तुम अपना लंच तो होता है 1 बजे क्यों खाती हो डेली। तो नेहा कहती है आई फील हंग्री, क्योंकि मैं भूखा महसूस करती हूँ 1 बजे, मुझे उस टाइम में भूख लगती है, इसलिए मैं अपना लंच उस टाइम में करती हूँ। फिर मदर पूछती है वाई डू यू स्लीप एट 9 एवरी नाइट, तुम रात के 9 बजे क्यों सो जाती हो। फिर नेहा कहती है नेहा बिकॉज आई फील स्लीपी, लेकिन मुझे नींद आती रहती है उस टाइम में, इसलिए मैं सो जाती हूँ। फिर मदर कहती है मदर देयर इज़ अ क्लॉक इनसाइड यू विच टेल यू व्हेन टू ईट, व्हेन टू स्लीप एंड व्हेन टू वेक, तुम्हारे अंदर एक घड़ी है जो तुम्हें कहती है कि तुम्हें कब सोना है, कब उठना है, कब खाना है। ओके। फिर नेहा कहती ओहो आई बेटर रस नाउ, आई डोंट वांट टू मिस द बस, ओह मुझे अच्छी तरह से अब पता चल गई है, मैं कभी अपना बस मिस नहीं करूँगी। फिर मदर कहती है रिलैक्स टुडे इज़ संडे, तो फिर मम्मी कहती है कोई बात नहीं, रिलैक्स करो, टेंशन मत लो, आज तो संडे है। फिर नेहा कहती है ओहो हो अच्छा ये बात है। तो बच्चों इसका जो एक्सप्लेनेशन और जो भी वर्ड्स न्यू वर्ड्स हैं इसका वर्डिंग एंड एक्सप्लेनेशन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए नमस्ते, थैंक यू।